लाडली थी वो सबकी, सब प्यार करते थे उसको। पूरे घर में धमा चौकड़ी और हंसाए रखती थी वो सबको। फिर धीरे धीरे वो बड़ी होने लगी, पता नहीं कैसे, लेकिन अचानक वो सबको बोझ लगने लगी। घर वालों से ज्यादा बाहर वाले चाहते थे कि वो विदा हो जाए। बेटी है ना, घर वालों के कंधे खाली हो जाए। उससे किसी ने नहीं पूछा कि वो क्या चाहती है। एक उम्र के बाद अपनी ही बेटियां बोझ की हो जाती हैं।